अस्सलाम वालेकुम। आप पीपीएससी में टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं और वहाँ पे जब आप कंप्यूटर पे बैठेंगे तो आपको टाइपिंग मास्टर ओपन करने का बोलेंगे। वहाँ पे आप अपना यूज़र नेम और रोल नंबर वगैरह एंटर करने के बाद जब आगे जाएंगे तो वो आपको कहेंगे कि टाइपिंग टेस्ट सेलेक्ट करें। उसके बाद यहाँ पे आपके पास सिर्फ एक ही जो है पैराग्राफ होगा। तो यहाँ पे ये सारे जो है पैराग्राफ उन्होंने हाइड किए होते हैं। सिर्फ एक पैराग्राफ होता है और वो करंट अफेयर और या जो भी है करंट सिचुएशन या न्यू पैराग्राफ होता है वो आपने टाइप करना होता है। मतलब सिर्फ यहाँ पे एक पैराग्राफ होता है। तो वो मैं आपको बता रहा हूँ वो कैसे करते हैं। उसके लिए यहाँ पे एक और जो है ऐप होती है, एप्लीकेशन होती है टाइपिंग मास्टर प्रो यूज़र मैनेजर के नाम से। वो उन्होंने अपने लैपटॉप पे की होती है जिसे वो सारे पीसीज को कंट्रोल करते हैं। यहाँ पे आप इसे ओपन कर लें, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप तमाम पैराग्राफ्स को हाइड कर सकते हैं। ये देखें टाइपिंग टेस्ट और ये सारे पैराग्राफ्स हैं। आप इन सबको हाइड कर सकते हैं। इनके बाद हाइड कर दें, ये भी हाइड कर दें और इस तरह आप वो जो है पीपीएससी वाले तमाम पैराग्राफ्स को हाइड कर देते हैं। सिर्फ एक जो है रैंडम जो है पैराग्राफ उसको वो शो करते हैं और वो अपने टाइपिंग टेस्ट देना होता है। ये आप चेक कर लें कि मैंने तमाम जो है पैराग्राफ हाइड कर दिए हैं, सिर्फ एक पैराग्राफ को छोड़ा है। व्हाट इज कास्ट, मतलब ये पैराग्राफ को मैंने छोड़ दिया, बाकी तमाम को हाइड कर दिया। तो इसी तरह का वहाँ पे सिर्फ एक पैराग्राफ जो होगा वो आपको टाइप करने के लिए रखेंगे, बाकी तमाम को हाइड कर देंगे। तो आप ये टाइपिंग मास्टर में जाइएगा और इसको क्लोज करने के बाद दोबारा ओपन करें। तो यहाँ पे इंटर हो तो टाइपिंग टेस्ट में जाएं तो ये देखें यह आपके सामने एक ही पैराग्राफ है। तो इसी तरह का पैराग्राफ होता है उधर पीपीएससी या और भी जो टाइपिंग टेस्ट होते हैं उसमें सिर्फ एक पैराग्राफ दिया होता है। उसके बाद वो आपको कहते हैं कि आप यहाँ से टाइम सेलेक्ट करें 5 मिनट और उसके बाद स्टार्ट टेस्ट करने के बाद आप यहाँ से टाइपिंग स्टार्ट कर देते हैं तो 5 मिनट में आपका टेस्ट खत्म हो जाता है। तो ये वीडियो बस इतनी थी कि जिसमें आपको मैं बताया कि किस तरह आप जो है पैराग्राफ्स को हाइड कर सकते हैं और जो है पीपीएससी और इस तरह के टाइपिंग टेस्ट में किस तरह के वो पैराग्राफ्स को हाइड करके न्यू पैराग्राफ ऐड करते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है नया पैराग्राफ कैसे ऐड कर सकते हैं टाइपिंग टेस्ट में। और अगर आप टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं तो आप जो है न्यू पैराग्राफ्स को ऐड करने के बाद उस पर प्रैक्टिस करें तो आपकी तैयारी बेहतर होगी। तो उसके लिए आप मेरी नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।